यह खबर है कफ सिरप से मौत मामले में एक बड़ा अपडेट मिल रहा है। आपको बता दूं, कायसन फार्मा की सभी दवाओं पर रोक लग गई है और इस तरह की दवाओं पर बैन लगा है। 10,000 से ज्यादा सैंपल कायसन फार्मा की दवाओं की, 42 सैंपल फेल। आपको यह भी बता दें कि डेक्स्ट्रोमेथोर्पन युक्त दवा सप्लाई पर रोक। ड्रग कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित किया गया। राजस्थान की भजनलाल सरकार का आदेश। रिपब्लिक भारत की खबर का बड़ा असर हुआ है। आपको बता दूं, कायसन फार्मा की सभी दवाओं पर रोक लग गई है।